प्लेट में क्या है? वाह, इतना बड़ा पिज्जा इसका प्लेट में। अरे यार, चलो ओपन करते हैं। हाँ, रॉक पेपर सीजर। मैं जीत गया, पहले मैं ओपन करूंगा। वाह, मेरे प्लेट में इतना बड़ा पिज्जा है। वाह वाह, मेरे पेट में इतना टेस्ट भी है। बहुत जबरदस्त है। वाह, इसको मैं खा मैं रही हाफ हूँ। तोड़ के खाऊंगा। इसको मैं एक रोल करके खा जाऊंगा। आओ। अरे मैं तो पूरा पिज्जा खा गया। अब तेरा बारी, अब मेरा बारी। मेरा प्लेट में क्या है उसको देखने से पहले अगर आपको मम्मी पसंद है तो लाइक कीजिए, पापा पसंद है तो सब्सक्राइब कीजिए। देखते हैं कितने लोगों को दोनों पसंद। अरे इतना सा छोटा पिज्जा, अरे ये क्या इतना मजबूत है? अरे ये तो नकली